ये अरे सर गजब गजब सर। सर आपको मैं फॉलो भी करूंगा, लाइक भी करूंगा, कमेंट होगा सर। मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ सर। एक फोटो सर। हाँ ओके ओके सर मैं आपका अच्छा फैन हूँ सर। हाँ ठीक है सर, ठीक है मिलते हैं। याद करना इस दोस्त को भी। ओके ओके। अभी मैं गाड़ी ले रहा हूँ, एक ZX 10R लेने का विचार हो रहा है। हाँ थोड़ा पेमेंट हो गया है मेरा, जैसे लॉस कवर होगा उसको। 399 399। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो भाई कैसे हैं आप सब लोग? आई होप बढ़िया होंगे भाई। तो भाई अभी इवनिंग टाइम हो रहा है और संडे भी है आज। तो भाई मैं निकल गया उधर, मैं क्या आता हूँ उधर। भाई बहुत भीड़ है, तो आप बहुत भीड़ हो रही है। तो भाई आज ज़्यादा कुछ बोलूँगा नहीं, ओनली राइड करूँगा भाई। तो मेरे पास अभी एडेप्टर वगैरह है नहीं, तो इतना बोल नहीं पाऊँगा भाई। सिर्फ राइड ओनली राइड कर रहा हूँ। साउंड चेक करो, हमारे 390 का थोड़ा काम हो गया है, तो क्वालिटी आएगी नहीं सही। तो इस बात से तो भाई थोड़ा फ्यूल भी कम है, थोड़ा फ्यूल भी डलवाते हैं, देख सकते हो। और सबसे आगे भाई तो भाई हम आ गए हैं सेलिब्रेशन मॉल। और देख सकते हो हमारा सेलिब्रेशन मॉल। फ्यूल डलवा लेते हैं एक बार। थ्री 399 399। हाँ भीड़ लग रही है, चेक करो। पब्लिक ही पब्लिक एपस भाई। आज संडे है ना, इसलिए। तो भाई
बाकी राइडर देखो भाई। तो भाई एक रील बना देते हैं हमारी ड्यूक 390 की। तो भाई ये चेक करो हमारी 390 लुक चेक करो। और ये अरे सर गजब गजब सर। सर आपको मैं फॉलो भी करूंगा, लाइक भी करूंगा, कमेंट होगा सर। मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ सर। एक फोटो सर। हाँ ओके ओके सर मैं आपका अच्छा फैन हूँ सर। हाँ ठीक है सर, ठीक है मिलते हैं याद करना इस दोस्त को भी। ओके ओके। अभी मैं गाड़ी ले रहा हूँ एक ZX 10R लेने। अरे बाबा विचार हो रहा है। हाँ थोड़ा पेमेंट हो गया है मेरा, जैसे लॉस कवर होगा उसके बाद में मैं ZX 10R ले लूँ। ओके ओके भाई जय श्री राम। ओके सर फैन हूँ मैं बहुत बड़ा। ओके खुशी हुई आपसे मिलकर। ओके थैंक यू। आपका लोकल ही हो या फिर? हाँ इधर ही रहता हूँ मैं। इधर ही रहते हो? हाँ। अच्छा भैया कहाँ मल्ला तले या फिर इस तरफ? नहीं इधर अम्बेरी साइड। अम्बेरी तरफ रहते हो हाँ। यार? अम्बेरी की तरफ तो मेरा आना जाना रहता है यार। उधर आप रहता तो हूँ। यूट्यूबर हो, ब्लॉग बनाते हो यार, आपके तो हाँ। फैन। अरे हो जाएंगे हो जाएंगे। ओके, मेरे 10 दोस्त हो रहा उन सबको मैं ये रिक्वेस्ट डालूंगा, है ना? ओके ओके मिलते भी आया। ठीक है अरे यार चलो ही अलग है यार, दिल को सुकून। अरे यार मैं फैन हूँ बहुत बड़ा सर, आपका फैन हूँ सही गिरा। ठीक है भैया। ठीक है। तो भाई सब्सक्राइबर मिला इधर बहुत बड़ा फैन हूँ भाई बहुत। भाई तो भाई रील्स शूट कर लेते हैं एक बार। हम निकलते हैं घर की तरफ। अंधेरा होना है, ज़्यादा अंधेरा हो गया तो अब निकलते हैं वापस।